ये कमला नदी है, समझ गए। और इसका पानी एफिलेटेड है कोसी नदी से, मतलब ये सीधे नेपाल से पानी आती है, ठीक है। एज यू कैन सी इट, ये कितने पानी नज़र आ रहे हैं आप लोग, दिख रहा होगा उस साइड गम्हरिया है, वो गम्हरिया पूरा पानी डूब जाता है। पानी का करंट देख सकते हैं कितना तेज करंट है भाई।